আশা কর্মীদের আজ স্বাস্থ্য ভবন অভিযান যে অভিযানকে ঘিরে এই মুহূর্তে তপ্ত পরিস্থিতি তপ্ত কলকাতা ও সেক্টর ফাইভ সেক্টর ফাইভে আশা কর্মীদের ধরপাকড় পুলিশের সঙ্গে ধস্তাধস্তি বাঘবিতণ্ডা শিয়ালদা ও হাওড়া স্টেশনে বসে পড়ে বিক্ষোভ আশা কর্মীদের দিকে দিক থেকে মিছিল করে স্বাস্থ্য ভবনের উদ্দেশ্যে অভিযান তাদের স্বাস্থ্য ভবন ঘেরাও অভিযান আর যে কর্মসূচিকে ঘিরেই মুহূর্তে তপ্ত কলকাতা সহ জেলার ছবিটা আমরা একই দেখতে পেয়েছি শিয়ালদা স্টেশনে বসে পড়ে বিক্ষোভ আশা কর্মীদের শান্তিপূর্ণ আন্দোলনে বাধা কেন মুখ্যমন্ত্রী উদ্দেশ্যে প্রশ্ন আশা কর্মীদের আপনাদের শোনাব লকেট চট্টোপাধ্যায় তিনি গিয়েছিলেন স্বাস্থ্য ভবনে আশা কর্মীদের এই বিক্ষোভকে কেন্দ্র করে কি বলেছেন তিনি শোনাবো देखिए अभी सब लोग बोल रहे हैं अभी पे थोड़ा सा माहौल बदल गया वहाँ से तीन चार लोग गो बैक गोबैक बोल रहे आप जी उन लोग पूछ रहे थे कि यहाँ पे कोई राजनीतिक उद्देश्य है किसी का हम लोग बोला हमारा तो कोई राजनीतिक लोग नहीं है मुझे दिखाई नहीं दिया अंदर से बोल रहे गो बैक कोई राजनीतिक मुझे अगर कोई गोबैक बोलेगा तो आप सोचिए यहाँ पे अंदर में कौन है कौन लोग हैं सब लोग को भड़का रहे सब लोग यहाँ पे आए हैं अपना पाँच हजार रुपया करके जो भाता देते हैं उसको थोड़ा सा बढ़ाने के लिए इसलिए यहाँ पे आए हैं इसलिए दूर दूर से लोग आए हैं आवाज उठाने के लिए आशा कर्मी का इस साल ये प्रॉब्लम अभी का नहीं है ये सालों साल चल रहा है मुख्यमंत्री उनका जो मिलता है वो हाँ, बहुत दिनों से चल रहा है मुख्यमंत्री बार बार बोलते हैं आज ये कर देंगे वोट आते हैं तो बोलते हैं एक लाख बढ़ा देंगे कल दस हजार कर देंगे वोट हो जाता है तो टाटा बाई हैं अपना अधिकार के लिए ये सही है हम हाँ, उनके साथ है ये तीन चार लोग बाकी आके तृणमूल जैसा गो बैक कर रहे हैं इसमें कोई राजनीति नहीं है हमारा ऑफिस है मैं आ रही थी ये लोग मुझे रिक्वेस्ट कर रही थी आप कुछ बोलिए इसलिए मैंने बोला ये लोग सही है हम लोग पूरा जनता उनके साथ है पॉलिटिकल तो छोड़ ही दीजिए जनता उनके साथ है क्यों नहीं होगा और पश्चिम पश्चिम का जनता के लिए काम करते हैं करते। उत्तर प्रदेश का तो नहीं है राजस्थान का तो नहीं है पश्चिम बंगाल के लिए तो पश्चिम बंगाल के लिए अगर सेवा करेंगे तो पश्चिम बंगाल का मुख्यमंत्री को मालूम नहीं है कि पांच हजार में उसका संसार चलेगा क्या इनका कहना है की हाँ मैंने सुना तो मैंने सुना पे वो लोग तो बोला बहुत सारा जगह में रोक दिया ट्रेन से उसको पकड़ के बाहर में लेके आया उसको उसको उतर दिया ट्रेन से बहुत सारे लोगों को डिटेन कर रहे हैं, मैंने सुना क्यों भाई तृणमूल का कुछ होगा तब तो सब पुलिस लोग हाथ जोड़ के स्वागत करेंगे जब कोई विरोधी लोग आएगा जब कोई ये लोग अपना अधिकार के लिए करेंगे तब क्यों करेंगे ये सब

বিজেপি অফিসের সামনে সবাইকে একসাথে আটকে দেওয়া হয়েছে এটা কিসের জন্য করা হয়েছে কোনো রাজনৈতিক কর্মী এখানে নেই সবাই নিজের নিজের পাওনা অধিকারের জন্য এসছে